Hello students, good morning all of you. First of all, date 26/8/20 SW, then day is today Wednesday. Read and write sound of vowel I. अभी देखिए, ये आपका आज हम करेंगे साउंड ऑफ आई और आई की साउंड होती है ई। आई की साउंड क्या होती है? ई, यानी छोटी ई। तो अब आज हम 2 लेटर वर्ड करेंगे साउंड ऑफ आई के। देखिए, आई बी, आई की साउंड ई और बी की साउंड ब। ई ब इब, ई ब इब। आई की साउंड ई और डी की साउंड ड। आई डी, ई ड इड। आई जी, आई की साउंड ई और जी की साउंड ग। तो क्या बना? ई ग इग। अब देखो, आई की साउंड ई और पी की साउंड पी, पी की साउंड प। आई पी, ई प इप। अब देखो, आई की साउंड होती है ई और एन की साउंड न। आई एन, ई न इन। अब देखो, आई की साउंड ई और टी की साउंड ट। आई टी, ई ट इट। आपको फोनिक साउंड के अकॉर्डिंग इनको पढ़ना है 2 लेटर्स वर्ड को, ठीक है? इसलिए आपको साउंड आना बहुत ज़रूरी है। आई बी, ई ब इब। आई डी, ई ड इड। आई जी, ई ग इग। आई पी, ई प इप। आई एन इन। आई टी, ई ट इट। ओके बच्चों, अपनी नोटबुक में आपको ऐसे ही करना है। ज़रूरी नहीं है आप ये ड्रॉ करो, आप ओनली आई लिख कर यहाँ पे ऐसे लिख दीजिए और उसके इक्वल में यहाँ पे 2 लेटर्स वर्ड अच्छे से लिख लेना, ठीक है? ज़रूरी नहीं यहाँ पे डॉट ये सर्कस करो, ऐसे कोई भी डिज़ाइन करो, ठीक है? और अगर आप करते हो तो अपने बड़ों की हेल्प से कर लेना इसको। ओके बच्चों, और आपको अपनी कॉपी में कैसे करना है, हमेशा की तरह राइट नीट एंड क्लीन, और कैसे बोल बोल कर रीड करके अच्छे से करना है आपको। ओके।